हाय दोस्तों, नमस्कार। मैं हूं आपका दोस्त आरिफ। दोस्तों, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं आस्थाकांड पी ड्राफ्ट का रिव्यू। तो दोस्तों, आप हमारे साथ बने रहिए और इस वीडियो को लास्ट तक देखिए और देखने के बाद आप ज़रूरतमंद लोगों के साथ इस वीडियो को शेयर कर सकते हैं। तो दोस्तों, आइए जानते हैं आस्थाकांड पी ड्राफ्ट के बारे में। ये किस में काम आता है, इसका क्या साइड इफ़ेक्ट है, इसको हम किस तरीके से यूज़ कर सकते हैं, इसके बारे में आपको बताने जा रहे हैं। तो दोस्तों, अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और सब्सक्राइब करने के बाद आप बेल आइकन को दबा दीजिए। इससे आपको हमारे न्यू वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले पा सकेंगे। दोस्तों आइए जानते हैं आस्थाकांड पी ड्राफ्ट के बारे में। दोस्तों, आस्थाकांड पी ड्राफ्ट मैनकाइंड कंपनी बनाती है। इसका जो MRP है 42 रुपीज़ है। इसका MRP 42 रुपये है। और ये सिर्फ इसका जो कंपोजिशन है आस्थाकांड पी ड्राफ्ट का, मैं आपको आइए देख लेते हैं इसके बारे में। एम्ब्रोक्सल हाइड्रोक्लोराइड टरूटालिन गैफनेट इसका कंपोजिशन है। और यह सिर्फ बच्चों को सर्दी, जुखाम, खांसी, निमोनिया से जुड़ी हुई सभी समस्याओं को दूर करता है और खांसी तथा सांस की बीमारियों को निजात दिलाता है। और जो बच्चों को पसलियाँ चलने लगती हैं उसमें ये अत्यंत लाभदायक करता है। और इसका जो साइड इफ़ेक्ट है, अगर आप ओवरडोज दे रहे हैं अपने बच्चों को तो उसमें आपको चकत्ते, खुजली, उल्टी और ये सारे लक्षण दिखाई देने लगते हैं। तो दोस्तों, आस्थाकांड पी ड्राफ्ट सिरप यूज़ करने से पहले आप अपने डॉक्टर से संपर्क करिए, उसके बाद आप इस्तेमाल करिए। तो आस्थाकांड ड्राफ्ट ये कागज़ के बॉक्स में आता है ग्रीन कलर का। और इसके अंदर एक ड्राफ्ट भी है जो बच्चों को किस तरीके से देना है। 6 माह के बच्चों को आप 2.5 ml 3 ml दे सकते हैं दिन में 3 बार, सुबह, दोपहर, शाम। और देने से पहले आप अपने डॉक्टर से संपर्क करिए, उसके बाद इस दवा का इस्तेमाल करिए। आस्थाकांड पी सिरप बच्चों को खांसी के लिए बेहद ही फ़ायदेमंद दवा है। ये मार्केट में हर जगह अवेलेबल है। आप किसी भी मेडिकल स्टोर पे आस्थाकांड पी ड्राफ्ट को ले सकते हैं। तो दोस्तों, अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद आप बेल आइकन को दबा दीजिए। इससे आपको हमारे न्यू वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले पा सकेंगे। तो दोस्तों, धन्यवाद।